यहाँ से दर्द जा रहा है? अच्छा, यहाँ से इस टांग में? अच्छा, नीचे तक इस वाली लेग में पूरा? ठीक है, दोनों पैर मिलाइए, दोनों घुटने मोड़े। बस ऐसे ही रखना, लूज रखेंगे। लंबी सांस लें, छोड़ें। ठीक है, नीचे वाला पैर सीधा करें। वेरी गुड। लूज रखिएगा, लूज रखें, बॉडी को लूज छोड़ें। लंबी सांस लीजिए, छोड़ें। नीचे वाला पैर सीधा सीधा। लंबी सांस लें, छोड़ें। रिलैक्स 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 रिलैक्स। सीधा लें। देखिए इनकी पेल्विक कितनी टिल्ट हो रखी है। लूज रखेंगे, पैर को बिल्कुल लूज रखें। अभी ठीक है? बिल्कुल सीधा रखें, सीधा रखें। वो बंद रखिएगा, लूज रखें, लूज। सीधे। अभी कैसा लग रहा है? ठीक लग रहा है?